अस्सलाम अल्लाम मैं हूं डॉक्टर नजीर सिद्दीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल दादा इकराम कल से सोशल मीडिया में दो तीन अहम पोस्टें गर्दिश कर रही हैं जिसमें से एक पोस्ट एक फ्रांस के वायरोलॉजिस्ट हैं जो वायरस के माहिर हैं उनका नाम है लक मोंटा गैनियर उनका एक बयान है उनकी एक स्टेटमेंट है उन्होंने अमेरिका में दी है और वो ये है कि जिन लोगों ने भी कोविड नाइन्टीन की या कोरोना की वैक्सीन करवाई है वो ऐसा ऐसा करके दो साल के दौरान मर जाएंगे और फिर इसका कोई इलाज भी नहीं है बस वो अपने मरने का इंतजार करें और हम लाशों को ठिकाने लगाने के लिए सोच विचार करें ये एक ऐसी सहसी गलती है जो तबी गलती है और इसका कोई मदावा भी नहीं है और इसके अलावा बहुत सारे माहरीन हैं जो इस हकीकत से आगा हैं वो ये दावा कर रहे हैं लेकिन वो बावजूद खामोश हैं इसके अलावा ब्राज़ील के एक सदर हैं उनकी भी एक खबर जो है ना वो भी सोशल मीडिया में गर्दिश कर रही है कि कोरोना वैक्सीन लगवाने के बाद इंसान मगरमच्छ बन जाएगा और फिर ख़ातन के मुंह पर या दाढ़ी पर बाल निकल सकते हैं और इंसान की आवाज़ बदल सकती है ये पिछले दो तीन चार दिन से पहले की आई हुई पोस्ट है या एक उनका बयान है जिसे अब तर्जमा करके कर सोशल मीडिया में लगाया जा रहा है और जिसकी वजह से उन लोगों में जिन्होंने कोरोना की दोनों डोजेज लगवा ली हैं श परेशानी पाई जाती है ना सिर्फ वो खुद परेशान है बल्कि उनके भुरसा भी परेशान है और फिर एक ऐसा पैनिक और खौफ का माहौल क्रिएट कर दिया गया है कि लोग पहले ही कोरोना वैक्सीन करवाने के हवाले से तजबजब का शिकार थे अब उनका ये यकीन मजीद पुख्ता हो गया है कि ये जो है वैक्सीन जो है कोरोना की ये तो एक जहर है ये स्लो पॉइजनिंग है ऐसे बंदा मर जाएगा तो ये एक फरोई बात है जिसमें कोई हकीकत नहीं है पहले हम आगे बढ़ने से हम इस साइंसदान जो है ये जो वायरोलॉजिस्ट हैं ये जो वायरस की बीमारियों के महर हैं जिनका नाम लक मोन्टा गेनियर है उनके बारे में बात कर लेते हैं ये फ्रांस के रहने वाले हैं मौसू और इनकी उम्र इस वक्त चौरासी साल है और ये नोबल इनाम याफ़्ता भी हैं अपने सब्जेक्ट में ये एक बड़ी बात है लेकिन मौसू का जो माजी है हमेशा मोतराजा रहा है वो हमेशा इस किस्म के जो है अनोखे और जो बयान देते रहते हैं क्योंकि उन्हें इस चीज़ से इम्पोर्टेंस मिलती है शोहरत मिलती है और वह शोहरत के भूखे इंसान हैं हाथ तो यह है कि से छह सात साल पहले दुनिया भर के इंतहाई अहम सौ 106 साइंस से है उन्होंने इसको एक खत लिखा था तुम्हारा ये काम नहीं है हर में जाकर टांग तुम अपने सब्जेक्ट जो तुम्हारा है वायरस का या जो तुम जिस तरह उस हवाले से तो बयान बात आप कर सकते हैं लेकिन हर मौजू पर बात करना और तिब के मुताबिक बात करना और मेडिकल बात करना ना तो आपकी स्वादीद है ना आपके अंदर ये इतनी अहलियत और सलाहियत है और ना आपकी बात की कोई अथेंटिसिटी है यानी इस कदर ये मौसू मुतनाज़ हैं डिस्प्यूटेड हैं इसलिए इनकी बातों को ज्यादा जो संजीदगी से लेने की कतन कोई जरूरत नहीं है बल्कि मैं ये आप सब दोस्तों को अर्ज करना चाहता हूँ कि जिन लोगों ने अपनी वैक्सीन मुकम्मल करवा ली है वो खुदा का शुक्र अदा करें क्योंकि चीन की आधी से ज़्यादा ज़्यादा जो है वो वैक्सीन लगा चुकी है। अमेरिका साठ डेढ़ साल दो साल के दौरान अरबों लोग मर जाएंगे अकेले चीन के अंदर ही एक सौ एक अरब बीस करोड़ की आबादी का वो मुल्क है इसके अंदर साठ करोड़ लोग वैक्सीन करवा चुके हैं तो साठ करोड़ लोग मर जाएंगे ये बहुत ही एक लाघ बेबुनियाद झूठी और शोरत के भूखे इंसान की एक स्टेटमेंट है इसको तौर पर जो है ना संजीदगी से लेने की कोई जरूरत नहीं है और फिर हम तो मुसलमान हैं हम तो ये कहते हैं कि जिंदगी के आने का तो पता है मौत के जाने का तो पता ही नहीं है किसी को यह तो होता है कि भी पहले जो है दादा पैदा होता है फिर बाप पैदा होता है फिर बेटा पैदा होता है तो मौत का तो यह है कि भी दादा बैठा रहता है बाप बैठा रहता है बेटा पहले चला जाता है हम तो मौत और जिंदगी के हवाले से बहुत ही अटल हैं और सब कुछ मेरी कुदरत के पास है हमें इतबाद और इतकाद यकीन रखना चाहिए कि जो हम कुछ, जो कुछ हम कर रहे हैं दुनिया के साथ बिल्कुल ठीक कर रहे हैं एक बताल बताता है एक बात और ये कि जो हम वैक्सीन लगवा रहे हैं ये वैक्सीन एक खास किस्म के कोरोना के जरासीम के लिए है उसी हवाले से हमारे अंदर एंटीबॉडीज या दिफाई निज़ाम पैदा करेगी एक जो है हमारे जिसम के इर्द गिर्द प्रोटेक्टिव लेयर बन जाती है जिसकी वजह से ये जरासीम जो है हमारे ऊपर दोबारा हमला नहीं कर सकता अगर कोई और किस्म कोरोना की आ जाती है तो उसके खिलाफ ये एंटीबॉडीज काम नहीं करती लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि इन एंटीबॉडीज के बनने से या वैक्सीन लगवाने के बाद जो हमारा इम्यून सिस्टम जो मजबूत और महफूज होता है वो दो साल के नतीजे में हम खुदा न खासा मौत की वादी में चले जाएंगे ऐसी कोई बात नहीं है ऐसी बातों पर कान धरने की बजाय वो तमाम दोस्त जिन्होंने वैक्सीन करवा ली है वो अल्लाह तला का शुक्र अदा करें कि उन्होंने इंसान को अल्लाह तला की दी हुई एक इल्म की से फायदा उठाते हुए वैक्सीन लिया और जिन लोगों ने नहीं करवाई वो फौरी तौर पर अब उन्नीस साल से ऊपर के तमाम पाकिस्तानियों को ये सहूलत हासिल है वो एक ग्यारह छियासठ पर मैसेज करें अपने शरारती कार्ड का और फिर पहली डोज और दूसरी डोज वैक्सीन के लगवाएं ताकि वो हमेशा के लिए खुद ही महफूज हो जाए और अपनी जो खानदान की कफालत को वह सारा है उस सूरत में भी वो एक जो उन पर जिम्मेदारी होती है उस जिम्मेदारी से भी वो दबरा हो सकें और पाकिस्तान के भी वो मुफीद शहरी बन सकें माशरे के ऊपर बोझ ना बने नादी क्राम आपसे गुजारिश है कि मेरे यूट्यूब चैनल डॉक्टर नजीर को सब्सक्राइब फर्माएं इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें ताकि लोगों तक हमारी ये आवाज़ पहुंच सके अगले वीला इजाजत असल